तो दोस्तों, कल ना मेरी नींद टूट गई सुबह 4 बजे, क्योंकि मेरी मम्मी ने दूध गर्म किया था और वो खुशबू मेरी नाक में सीधा जाकर अलार्म बजा गई। मैं फटाफट उठी, भागी रसोई में, लेकिन वहां सिर्फ चूहे का झूठा बर्तन पड़ा था। अब बताओ, ना दूध मिला ना नींद। और मम्मी बोली, बिटिया अब तू बड़ी हो गई है, अलार्म खुद सेट करना सीख ले। मैंने कहा, अरे मम्मी, मैं तो खुशबू वाला नेचुरल अलार्म हूं,